आज की वीडियो है टॉप 5 फास्टेस्ट बर्ड्स के बारे में। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। नंबर 1 फ्रेगन फैल्कन, जिसकी स्पीड है 320 किलोमीटर पर आवर। नंबर 2 वाइट थ्रोटेड नीडल टेल, जिसकी स्पीड है 270 किलोमीटर पर आवर। नंबर 3 फ्रेगेट बर्ड, जिसकी स्पीड है 230 किलोमीटर पर आवर। नंबर 4 सफर विंग गूज, स्पीड है 170 किलोमीटर पर आवर। नंबर 5 इरिजियन होबी, जिसकी स्पीड है 160 किलोमीटर पर आवर।